दोस्तों नमस्कार। आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज हम जिस विषय पर बात करेंगे वो है सूखी खांसी। इसके बारे में हमने पहले भी दिया हुआ है, वीडियो किया हुआ है। फिर आज ये दोबारा दोहरा रहा हूँ ताकि आप लोगों की याद ताज़ा हो जाए। सूखी खांसी के लिए होम्योपैथी बहुत ही कारगर सिद्ध होती है और इसमें बहुत अच्छी अच्छी दवाइयाँ हैं। सांस लेने के मार्ग और वायु मार्ग को साफ करने के लिए एक सामान्य प्रतिवर्त क्रिया है। सूखी खांसी से तात्पर्य बलगम या कफ से मुक्त खांसी से है, जिसे गैर उत्पादक खांसी भी कहा जाता है। सूखी खांसी परेशान करने वाली और परेशान करने वाली होती है और व्यक्ति को बहुत ज़्यादा बेचैन भी कर देती है। कुछ लोगों में सूखी खांसी लगातार ऐंठन के रूप में होती है, जिससे व्यक्ति चिंतित हो जाता है। इससे सांस लेने और सोने में भी काफ़ी कठिनाई होती है। सूखी खांसी के पीछे कई कारण हो सकते हैं। इसमें बहती नाक, नाक बंद होना, छींक का आना, सीने में दर्द, सिर दर्द, सांस लेने में कठिनाई, घबराहट, आँखों से पानी, बुखार और सीने में जलन इत्यादि शामिल होते हैं। होम्योपैथी इसके लिए बहुत ही सुरक्षित है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं हैं। तो आइए हम देखते हैं कि होम्योपैथिक दवाएं कौन कौन सी हैं जो कि कार्य करती हैं। इसमें तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि बहुत सारी दवाएं हैं जो लक्षणों के हिसाब से कार्य करती हैं, जैसे कि एमोनकार्ब, सूखा या भरा हुआ नाक, रात में लंबे समय तक जारी रहने वाली सर्दी, जुकाम में रुकने से नाक से सांस लेने में परेशानी होती है। इसकी 30 की पोटेंसी दिन में 2 बार लेते रहें, 3 बार लें, ये बहुत ही लाभदायक है। नाक सूखी भरी हुई, नाक बंद होने के कारण मुंह से सांस लेना, लाइकोपोडियम। नक्सोन का ठंडी नाक ठसी हुई मालूम दे, खासकर रात में। बंद जुकाम, नाक से सांस ना आए, सूखे ठंड वातावरण में, गर्म कमरे में बहुत ज़्यादा हो। स्टिक्टा पल्मोनिया, नाक की स्लाइफ्रिक झिल्ली की छींटा के साथ जो काम, नाक की झिल्ली का सूखापन, लगातार छींकने की इच्छा मगर स्राव न निकले। छींक तो बहुत आती है लेकिन उससे स्राव नहीं निकलती। अगली जो दवाई है वो है ब्रायनिया, सूखी खांसी के लिए शीर्ष दवा, बहुत अच्छी दवा। सूखी खांसी के मामले में के प्रबंधन के लिए ब्रायनिया सबसे अच्छी दवा है। खांसने पर सिर और छाती में दर्द महसूस हो सकता है। दर्द मुख्य रूप से चुभने वाला होता है। ऐसा लगता है जैसे कि सिर और छाती दर्द से टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, फट जाएगा। खांसते समय पेट की मांसपेशियों में भी बहुत ज़्यादा दर्द होता है। खाने या पीने से खांसी बढ़ जाती है। कई बार खांसते समय खाने की उल्टी भी हो जाती है। और इसमें ब्रायनिया जो है सांकेतिक दवा है। इसके लक्षण अगर इस तरह से आप में आए, आपको हो, तो आप होम्योपैथिक दवा में ब्रायनिया औषधि ले सकते हो। इसे आप 30 की पोटेंसी में लेकर दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। ड्रोसेरा, रात में खांसी के लिए। रात में होने वाली खांसी, सूखी खांसी ठीक करने के लिए ड्रोसेरा सबसे महत्वपूर्ण दवा है। इस दवा का उपयोग करने की एक बहुत खासियत यह है कि रात में लेटते ही खांसी आ जाती है। इसके अलावा यह दवा तब उपयुक्त होती है जब हंसते या गाते समय खांसी जो है काफ़ी हद तक बढ़ जाए। कुछ मामलों में
इसकी आवश्यकता होने पर खांसी के साथ उल्टी भी हो सकती है। लक्षण जो है इसके, खांसी के साथ उल्टी भी आ सकते हैं, ये भी लक्षण हो सकती है। इसे 12 या 30 की पोटेंसी में लेकर दिन में 2 से 3 बार लेते रहें, काफ़ी हद तक जो है आपको आराम मिल जाएगा। आपको एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि सबसे पहली दवा बेसिलिनियम 200 की शक्ति में हर 4 दिन या 5 दिन के अंतराल में एक बार अवश्य लेते रहें। उसके बाद में ये सपोर्टिंग मेडिसिन लें तो आपको काफ़ी हद तक लाभ मिलेगा। स्पॉन्जिया औषधि सूखी खांसी के लिए जो गर्म भोजन या पेय से ठीक हो जाती है। सूखी खांसी में स्पॉन्जिया बहुत कारगर है। गर्म खाना या गर्म पेय लेने से खांसी में बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। खांसी बिल्कुल सूखी होती है। खांसी के साथ साथ शरीर में जलन भी महसूस हो सकती है। लेटने से खांसी बढ़ जाती है और बैठने से ठीक हो जाती है। याद रखें, लेटने से खांसी बढ़ जाती है और बैठते ही ठीक हो जाती है, तो इसमें ये औषधि बहुत ही कारगर सिद्ध होती है। सीने में घबराहट और काफ़ी वजन महसूस होता है। इसे भी सुबह, दोपहर और शाम और रात को 12 की पोटेंसी में दिन में 4 बार लेते रहें, आधे कप ल्यूकवार्म वाटर में डालकर। र्यूमेक्स औषधि। र्यूमेक्स सूखी खांसी के लिए एक बहुत ही प्रभावी दवा है जो ठंड से या गर्म से ठंडे तापमान में अचानक परिवर्तन से उत्पन्न होती है। खांसी, गले के गड्ढे में गुदगुदी, जलन होती है। र्यूमेक्स का उपयोग करने का एक और बहुत विशिष्ट संकेत है, जैसे ठंडी हवा में सांस लेने से होने वाली खांसी है। र्यूमेक्स की आवश्यकता वाले अधिकांश मामले में दिन के दौरान सबसे अधिक परेशान करने वाली खांसी होती है। खांसी के अलावा कमजोरी और सिर दर्द भी होती है। कभी कभी खांसते समय अनजाने में कुछ बूंदे पेशाब के भी निकल आते हैं। ऐसे में यह औषधि बहुत ही लाभकारी है। इससे भी 30 की पोटेंसी में या 12 की पोटेंसी में दिन में 4 बार लेते रहें। आइए हम देखते हैं एक बहुत ही अहम दवा, बेलाडोना। यह एक बहुत अच्छी दवा है जब दिन रात सूखी खांसी होती है। यह गले में गुदगुदी की अनुभूति से होती है। खांसी के साथ साथ गला लाल और सूजा हुआ होता है। खांसी के साथ सिर दर्द भी हो सकता है। हवा में मौजूद धूल अंदर जाने से होने वाली खांसी के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि डस्ट एलर्जी के लिए भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। डस्ट के कारण अगर आपको सूखी खांसी होती है तो उसमें आप पोथोस औषधि, पोथोस POTHOS औषधि को 30 की पोटेंसी में दिन में 3 से 4 बार प्रयोग कर सकते हैं। इसके कारण क्या है? इसके कारण जो है वायरल संक्रमण है, बैक्टीरियल संक्रमण है और वातावरणीय कारक है, जैसे कि धूल, धुआं, ठंडी हवा इत्यादि। दोस्तों, आशा है कि आप इसे पसंद करेंगे, क्योंकि ये मौसम चल रहा है, ये बहुत ही अजीबोगरीब मौसम चल रहा है। बदलते मौसम में आपको ये वीडियो अवश्य सुनना चाहिए और अपने प्रियजनों को अवश्य भेजें ताकि उनको भी जानकारी हो। ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्रियजनों को भेजें ताकि उनको ये पता लगे कि होम्योपैथी सूखी खांसी में भी कार्यरत है। धन्यवाद।
लॉन्ग लिव होम्योपैथी, लॉन्ग लिव हैनीमैन।